हाय फ्रेंड्स, मैं मिस्टर इमरान नोएडा 62 से। तो आइए आज बात करेंगे रेनॉल्ट की क्विड इंजन के बारे में। और 799 सीसी की है, मिसिंग है और 40 से ऊपर तो जाती ही नहीं है। तो करेंगे स्टार्ट मेरा एक बार। आप कंडीशन देख सकते हैं मेरी। दिखाना आगे भी तो ये 2 नंबर तो काम नहीं कर रहा है, बिल्कुल ये देख सकते हो। ये प्रॉपर काम कर रहा है सही। तो ये काम नहीं कर रहा इसका 2 नंबर, ठीक है। दो नंबर इसका काम नहीं कर रहा है सिलेंडर, क्योंकि 40 से ऊपर जाती नहीं है और एसी अगर चला देते हैं तो वाइब्रेट करके बंद हो जाती है। तो अभी खोलना शुरू करिए फिटिंग। तो खोलेंगे इसका हेड। ये इधर से पाइप सीएनजी के निकाल दिए हैं और सीएनजी की सारी फिटिंग अभी इसे खोल के एक साइड करेंगे। क्योंकि जिसमें सीएनजी लगी हुई है थोड़ा सा उसमें दिक्कत तो होती है फिटिंग खोलने में और उसमें। अभी देख सकते हैं ये वायरिंग निकाल रहे हैं इसकी इंजेक्टर की, और थोड़ा हार्ड होता है निकालने को क्योंकि हाथ चलता नहीं है यहाँ पर। ये रहे कपलर, ये रहा एक अंदर है वो रहा, और एक इधर से है, देख सकते हैं ये रहा। मगर निकालना तो है ही क्योंकि हेड खोलना है। निकालेंगे इसकी वायरिंग तरीके से एकदम निकालेंगे आराम से, जरा निकाल। ठीक है, ये इधर साइड कर दो, ये इधर हो गया। चलो ये हाँ, ये पाइप निकाल के इधर आ जाएगी, ठीक है। बाकी इसके बाद में निकालेंगे इंजेक्टर की। निकालो बस, 2 एक और निकालो, तीसरा ये बात, ठीक है। बस पीछे सेंसर की निकालेंगे और बस बस बस, ठीक है। बस तो ये आगे की तो अलग हो गई है ये, और पीछे की अभी मैं निकाल लेता हूँ ये सारी। उसके बाद में मैनिफोल्ड खोलेंगे और बाकी फिर टेपिट कॉर। तो अभी ये टेपिट कॉर के बोल्ट खोल लिए ये रहे, और देखो बोल्ट अंदर भी होते हैं इसमें। उसके बाद में निकालेंगे इसे बाहर। तो ये देख सकते हैं अभी 25 का गेज है, ये 25 mm, ये 20 mm का। तो अभी चेक करेंगे 25 से इनटेक का करेंगे और 20 से एग्जॉस्ट का करेंगे। घुमा भी जरा 1 मिनट, इंजन इसमें सही जा रहा है, ठीक है। घुमा भी, चलो बस, रोको रोको, ये भी ठीक है। घुम 1 मिनट, हल्का सा और घुमाओ, चलो बस बस बस, ये भी ठीक है। चलो और घुमाओ, बस 1 मिनट, हल्का सा घुमाओ घुमाओ, बस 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 बस। तो ये भी ठीक है अपना। अब देखते हैं एग्जॉस्ट को। चलो भाई, चलो रुक जाओ 1 मिनट।
नहीं जा रहा है ये, 25 का भी नहीं जा रहा, 20 का देखते हैं लगा के। चलो थोड़ा सा घुमाओ जरा हल्का सा, और चलो बस, चलो और हल्का सा, बस ठीक। चलो 1 मिनट रुको, और थोड़ा घुमाओ, बस ज़्यादा हो गया। चलो चलो और हल्का सा घुमा दो। चलो एक तो इसमें दिक्कत है, 3 नंबर। चलो बस रुक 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 रुक, चलो ठीक है, बस ठीक है, ठीक वही है। 1 और 3 जो उसमें दिखा रहा था ये काम नहीं कर रहे दो। ठीक है, खोलते हैं हेड, खोलो। ये बात क्योंकि स्टैंडर्ड है ना, पहली बार खुला है तो कट दी सी आवाज़ तो आनी है। खोलो, अभी निकालते हैं इसका हेड खुलने वाला बोल्ट, फिर हेड बाहर करते हैं जब डायग्नोस करेंगे इसे तरीके से। और तो अभी ये हेड मैंने निकाला गाड़ी में से, और देख सकते हैं आप कंडीशन। ये तो सिर्फ एक सिलेंडर सही काम कर रहा है प्रॉपर, बाकी ये देख सकते हैं इसमें भी मिस था, और ये तो काम ही नहीं कर रहा पूरा ये रहा। बाकी अभी इसकी फिटिंग खोलेंगे और सारा न्यू सामान डलेगा इसमें। तो अभी वाल निकालो जरा, वाल निकालो, 1 मिनट ऊपर करना जरा, यहाँ पकड़ो, ऐसे निकालो, ऐसे ऊपर को करो, ये ऊपर को करो वाल, ऊपर निकल गई, भग गए, ज़्यादा जोर से कर दिया आपने, बस बस बस, रुको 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 रुको, यहाँ रखो। हाँ छोटे में निकालो, सारे निकाल कर रख लो। जी 50 तुम्हारा। भाई सीट इतनी कट चुकी है रे, देख रहे हो सीट कितनी कट गई है, इसकी भी और एक इसकी भी ये रही, देख सकते हैं आप। तो वाल, गाइड और सीट का सारे का काम कराना पड़ेगा। तो अभी ये न्यू वाल लगवाए हैं इसमें, देख सकते हैं ये रे, सारे वाल लगवा दिए, वाल गाइड का काम करा दिया है इधर से, वाल सील, और अब फिटिंग करेंगे इसकी। देख सकते हैं मेरा रेनॉल्ट का जेन 1 पार्ट है, जेन 1 गैस किट है, और निकालेंगे अभी से, लगाएंगे। गैस किट भी लॉक पर रख दिया है जरा, और लगाएंगे हेड अब इसका। लाओ जी हेड लाओ, आराम से नीचे को निकालना जरा, पाइप बचाकर। चलो बस बस रखो। तो देखेंगे टाइमिंग के बारे में। इनटेक, ये एरो का निशान देख सकते हैं ना, और ये एग्जॉस्ट हो गई आपकी जैसे, और जैसे भी ये रहा, ये एरो का निशान है एग्जॉस्ट का। और बाकी केन की लोकेशन देख सकते हैं आप, ये रही।
एक बार और देख लो इनटेक का, ये रहा, ध्यान रखेंगे इनटेक का। एग्जॉस्ट अपना ये रहा, देख सकते हैं ये रहा, ये रहा। बाकी नीचे क्रैंक का भी थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा, और क्रैंक का देखेंगे आप, एक मिनट में, ये रहा क्रैंक का, थोड़ा क्लियर करना भाई। ये क्रैंक का है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये क्रैंक का है अपना। तो यही टाइमिंग है भाई इसका, टाइमिंग इजी है, कोई ज़्यादा खास नहीं है। बाकी लगाएंगे अभी ये सारी फिटिंग। तो अभी ये मैंने पूरी फिटिंग कर ली है इसकी गाड़ी की, बम्पर वम्पर सब फिट कर दिया है। और अभी मैं कूलेंट डाल रहा हूँ इसमें, और कूलेंट के साथ एयर निकालेंगे, क्योंकि एयर भी बहुत ज़रूरी होती है, एकदम हीट हो जाती है गाड़ी। करेंगे स्टार्ट करना जरा प्रदीप, स्टार्ट करो जरा। देखते हैं, बिल्कुल कोई हैंटिंग नहीं है ये, और मिसिंग तो खैर आई नहीं। बाकी अभी एयर निकालेंगे इसका अच्छे से, देख सकते हैं यहाँ से एयर निकालना ज़रूरी है। लगा दो, कैप लगाओ जरा, एक बार थोड़ी सी गर्म करो इसे गाड़ी को, वाल खुल जाएगा, तब उसके बाद हम पूरा करेंगे। तो भैया वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें।